नमस्कार दोस्तों। कोरोना वायरस ने भारत में दस्तक दे दी है। आज तक भारत में 28 रोगी कोरोना वायरस के पॉजिटिव पाए गए हैं। दोस्तों, यह मौसम भी अभी सामान्य सर्दी बुखार को बढ़ावा देने वाला है। कई लोगों को आम फ्लू या जुकाम भी खांसी भी हो रही है, इसलिए सामान्य जनता में भय पैदा हो रहा है। तो दोस्तों, यह समय डरने का नहीं बल्कि समझदारी का है, क्योंकि समझदारी से ही बचाव संभव है। तो दोस्तों, आइए देखते हैं कि क्या आपको होने वाला जो आम जुकाम या खांसी है या कहीं ये कोरोना वायरस का इन्फेक्शन तो नहीं है, तो कैसे इसमें फ़र्क कर सकते हैं। आइए देखते हैं। दोस्तों, आम फ्लू जो होता है या जो सर्दी जुकाम होता है, यह बुखार लगभग उसमें 100 या 103 डिग्री तक हो सकता है। इसमें नाक बहना, छींके आना, बलगम वाली खांसी, सिर दर्द होना, ऐसे कई सारे और लक्षण भी पाए जाते हैं। लेकिन कोरोना वायरस में दोस्तों खास तौर पे शुरू में जब सिर्फ सूखी खांसी या गले में खराश सी महसूस होती है और अगर बुखार आता है तो 104 डिग्री या उससे ज़्यादा भी हो सकता है। लेकिन इनसे भी अहम बात ये होती है दोस्तों कि अगर कोरोना वायरस का कोई भी आपका किसी विदेशी व्यक्ति के साथ संपर्क हुआ है, विदेश से दौरा करने वाले किसी व्यक्ति के आप संपर्क में आए हो, या फिर कोई कोरोना पीड़ित व्यक्ति आपके संपर्क में आया है, तो ही आपको यह इन्फेक्शन होता है। इसमें आगे चल के सांस की तकलीफ, निमोनिया या फिर किडनी प्रॉब्लम होना, ये लक्षण भी पाए जाते हैं। तो दोस्तों, आजकल के समय में कोरोना वायरस दुनिया भर के 60 से भी ज़्यादा देशों में फैल चुका है। इसलिए किसी भी व्यक्ति ने अगर कोई भी विदेश यात्रा करी हो या उसके 10 या 15 दिन के भीतर उसको बुखार, खांसी के लक्षण मिल रहे हों, तो उनकी तुरंत नज़दीकी स्वास्थ्य केंद्र में दिखाना जरूरी है। ऐसे व्यक्ति के घर वाले, पड़ोसी, मित्र, इन्होंने भी एहतियातन अपना चेकअप कराना भी बहुत ज़रूरी है। तो आखिर दोस्तों, ये कैसे इसकी जांच होती है और कैसे ये वायरस फैलता है। जैसे कि आपको पता है कि कोरोना वायरस ये सांस की तकलीफ वाला या खांसी या जुकाम के तरफ से होने वाला वायरस है। तो इसको हम ड्रॉपलेट इन्फेक्शन बोलते हैं। मतलब अगर जो कोई व्यक्ति कोरोना वायरस से पीड़ित है, वो अगर खांसता है या उसको जुकाम आता है या उसकी छींकें आती हैं, तो उससे वो वायरस हवा में जाता है और वो वायरस हवा से आपके संपर्क में आके फिर आपके शरीर में जा सकता है। तो इसको कैसे पता चलता है, कैसे इसकी जांच होती है। दोस्तों, कोरोना वायरस की जांच किसी आम लैब में नहीं होती। यह पूरे भारत भर में सरकार ने 65 से ज़्यादा ऐसे स्पेशल लैब्स को स्थापित किया है जो कोरोना वायरस की जांच करते हैं। तो यह जांच सिर्फ उन्हीं स्पेशल लैब्स में ही हो पाती है। इसकी जांच के लिए ब्लड सैंपल और थ्रोट स्वैब ये लिया जाता है और उसके चेकअप में ही कोरोना वायरस होने या ना होने की पुष्टि होती है। तो दोस्तों, आज हम आपको कुछ ऐसे उपाय बताएंगे जिनसे बहुत आसानी से आप इस कोरोना वायरस से बच सकते हैं और अपना स्वास्थ्य टिकाए रख सकते हैं। तो सबसे ज़रूरी जो बात है कि बचाव है। तो कैसे किया जा सकता है बचाव। तो दोस्तों, सबसे इंपॉर्टेंट जो इसमें चीज़ आती है वो है हाथ धोना। सबसे ज़रूरी है हाथ धोना। यह वायरस आपके शरीर में आपके हाथों के द्वारा नाक व मुंह तक पहुंचकर ही फैलता है। इसलिए कोशिश करें कि कहीं भी अगर आप बाहर जाते हैं और बाहर से वापस जब घर आते हैं, तो सबसे पहले आप अपने हाथ साबुन से अच्छी तरह से धो लें। दूसरी बात है हाथ चेहरे पर लगाना। दोस्तों, जब भी आपके हाथों में अगर कोई भी इन्फेक्शन हुआ है, तो यह अगर आपके शरीर में जाएगा तो वो तभी जा पाएगा जब आप अपने हाथ चेहरे पे या मुंह पे लगाओगे। तो दोस्तों, हाथों को अगर बार बार नाक, मुंह, चेहरे पर लगाते से ही यह वायरस आपके मुंह में जाएगा। इसलिए इस चीज़ से आप बचते रहिए। कभी भी जब आपको छींक आती है, खांसी होती है, तो आप अपने मुंह पर, नाक पर रुमाल ज़रूर रखें। मुंह को उससे ढक लें जिससे कि आपका इन्फेक्शन दूसरे तक ना फैले। रुमाल अगर आपके पास नहीं है तो बाय चांस अगर आपको छींक या खांसी आ गई, तो आप अपने उसको छींक या खांसी को रोकने के लिए अपने हाथों का इस्तेमाल ना करें। बजाय उसके आप अपनी कुहनी का इस्तेमाल करें, ताकि आपके हाथों पे भी आपका इन्फेक्शन नहीं आएगा और वो आगे नहीं फैलेगा। भीड़ में जाने से बचें। दोस्तों, अगर बहुत ज़रूरी ना हो तब तक आप कोशिश करें कि भीड़ जैसे स्थानों पे ना जाएं, ताकि आपको ऐसा इन्फेक्शन नहीं होगा। क्योंकि ज़्यादातर यही देखा जाता है कि भीड़ वाली जगहों पे ही ऐसे इन्फेक्शन एक दूसरे को फैलते हैं।
परदेशी व्यक्ति के संपर्क में आना। दोस्तों, अगर आप पिछले दिनों में आपका किसी ऐसे विदेशी व्यक्ति के साथ संपर्क हुआ है जिसने विदेश का दौरा किया है या वो जस्ट थोड़े दिन पहले विदेश से आया है, तो आपको गौर करना बहुत ज़रूरी है। अगर ऐसे किसी व्यक्ति को आप देखते हैं, जानते हैं, पहचानते हैं, तो ध्यान रखिए, अगर उनको भी विदेश से दौरा करने के बाद 10 या 15 दिन के भीतर बुखार, खांसी होता है, तो आप उनको भी बोलिए कि वो चेकअप करा लें और आप भी अपना चेकअप करा लें, क्योंकि हो सकता है कि उसको कोई ऐसा वायरस का इन्फेक्शन हुआ हो। दोस्तों, आजकल जो बहुत ज़्यादा चिंता का या सोच का विषय और हो गया है वो है मास्क, फेस मास्क। जी हाँ दोस्तों, हर कोई आजकल भाग रहा है कि हम मास्क ले लें और कोरोना वायरस से अपना बचाव कर लें, लेकिन कुछ बातें इसमें जान लेना बहुत ज़रूरी है। दोस्तों, फेस मास्क से वायरस से बचाव किया जा सकता है, लेकिन ध्यान रहे कि यह मास्क सभी के लिए पहनने के लिए ज़रूरी नहीं है। मास्क अलग अलग प्रकार के होते हैं। आम जनता ने मास्क पहनने की ज़रूरत नहीं है, लेकिन कुछ महत्वपूर्ण बातों का ध्यान रखकर आप अपना बचाव कर सकते हैं। इसमें भी अलग अलग तरह के मास्क पहने जाते हैं, जैसे कि सर्जिकल मास्क है। यह कोई वायरस से इन्फेक्शन से बचाने के लिए नहीं होता। तो सर्जिकल मास्क जो आम बाज़ार में बहुत ही सस्ते मिलते हैं, लोग आजकल बहुत पहन रहे हैं, लेकिन आप ध्यान रखिए, इस मास्क को पहनने से आप वायरस के इन्फेक्शन से नहीं बच सकते। यह सिर्फ आम जुकाम, बुखार वाले व्यक्ति के लिए पहनने के लिए होता है, जिससे कि उसका अपना इन्फेक्शन दूसरे किसी व्यक्ति में ना जाए और वो इन्फेक्शन से बचा रहे, दूसरों को ना फैलाए। तो स्पेशली मास्क एक और होता है वायरस के लिए, उसको हम बोलते हैं N95 मास्क। दोस्तों, N95 मास्क यह स्पेशल मास्क है जो थोड़ा महंगा भी होता है, लेकिन यह वायरस को फिल्टर कर सकता है। यह मास्क हाई रिस्क ग्रुप वालों को पहनना चाहिए। हाई रिस्क ग्रुप हम उसको बोलते हैं जो ऐसे व्यक्ति हैं जहाँ तो एक तो वो खुद कोरोना वायरस से पीड़ित हैं, दूसरे ऐसे व्यक्ति कि जो कोरोना वायरस से पीड़ित व्यक्ति के संपर्क में आए हुए हैं, जैसे कि उसके परिजन या आस पड़ोसी, या फिर तीसरे व्यक्ति ऐसे हैं जो स्वास्थ्य कर्मी हैं, जो हॉस्पिटल्स में या भीड़ की जगह पे ऐसे लोगों के संपर्क में आने का चांस जिनका ज़्यादा होता है। तो ये 3 व्यक्तियों को ही ये N95 मास्क पहनना चाहिए। बाकी व्यक्तियों को इसकी इतनी ज़रूरत नहीं है। बाकी आम जनता यह N95 मास्क पहनने की कोई आवश्यकता नहीं है। आगे है दोस्तों, हाथों का संपर्क संभाल कर करें। यह बहुत ज़रूरी बात है। जितना हो सके आप अपने हाथों का संपर्क कम से कम रखें। राह चलते किसी भी व्यक्ति को छूना, वस्तु को छूना, अस्पताल, बस स्टैंड या अन्य सार्वजनिक जगह पर बेंच, कुर्सी, रेलिंग आदि को छूना, इनसे आपके हाथों में इन्फेक्शन आ सकता है। अतः आप इसका ध्यान रखें। जितना हो सके हाथ मिलाने से बचें। नमस्कार करना सबसे अच्छा है। कुछ स्टडी में पाया जाता है कि हाथ मिलाने से लाखों बैक्टीरिया एक दूसरे को ट्रांसफ़र हो जाते हैं। तो ये बैक्टीरिया और वायरस ट्रांसफ़र ना हो, इसके लिए सबसे अच्छा है कि आप हाथ ना मिलाकर भारतीय नमस्कार की पद्धति का इस्तेमाल करें। शाकाहार अपनाएं। दोस्तों, हालांकि सभी प्रकार के मांस से वायरस का इन्फेक्शन फैलता ही है, ऐसा नहीं है, फिर भी शाकाहार का सेवन करना व मांसाहार से परहेज रखना ये कई बीमारियों से बचाने के लिए लाभदायक हो सकता है। प्राणियों का संपर्क। अपने पालतू जानवर की देखभाल व साफ सफाई जरूर रखें व आवारा पशुओं को टच करने से या संपर्क से बचें। ठंडी चीज़ों से परहेज रखना। दोस्तों, ठंडे पानी से नहाना, ठंडी चीज़ें खाना इत्यादि से आम फ्लू हो जाता है। ठंड में कई प्रकार के वायरस पनपते हैं। कोरोना वायरस भी ठंडी जगहों पे ज़्यादा फैलता है, इसलिए इन चीज़ों से आप बचें और परहेज रखें। अपनी रोग प्रतिकार शक्ति को बढ़ाना। अगर आप अपनी रोग प्रतिकार शक्ति को बढ़ाने के उपाय करते हैं तो आपको कोई भी बीमारी जल्दी से जल्दी नहीं लगती, या फिर अगर लग जाती है तो आप उससे जल्दी से उबर सकते हैं और आप जल्दी से स्वस्थ हो सकते हैं, छुटकारा पा सकते हैं। इसलिए अपनी फिटनेस पे ध्यान देना बहुत ज़रूरी है। रोज़ाना कसरत करना, व्यायाम करना, अच्छा खान पान लेना, फल फ्रूट सब्जियों सलाद का सेवन करना, गर्म पानी पीते रहना, तुलसी, गिलोय,
आंवला, हल्दी, अदरक आदि का सेवन करना, ये आपकी रोग प्रतिकार की शक्ति को बढ़ाता है और आपको स्वस्थ बनाए रखता है। तो दोस्तों, ये चीज़ों का इस्तेमाल करने से आप कई सारी बीमारियों से बच सकते हो। हालांकि कोरोना वायरस का कोई आज तक 100% इलाज वाला कोई उपाय आज तक नहीं आया, लेकिन ये बचाव के उपाय करके आप स्वस्थ रह सकते हैं। तो दोस्तों, इन उपायों का ध्यान रखें और स्वस्थ रहें। धन्यवाद।